रेलवे ने एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट का टाइपिंग का टेस्ट का डेट निकाल दिया है, जो कि आपको लेने वाला हो 13 फरवरी को। और उससे बड़ी बात यह है, आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं ये लिंक पे जाके, और ये लिंक एक्टिव रहेगा आपको 3 फरवरी के 7 पीएम तक। उससे पहले जाके अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, बहुत जरूरी चीज है। और जो एनटीपीसी का रीटाइपिंग वाला था डेट 11 फरवरी को था, जो कि सिलेक्शन कंट्रोलर के एग्जाम से डेट से मैच कर रहा है, उनको रेलवे को एकदम बदलना चाहिए, क्योंकि ये 11-12 को नहीं है, 13 का है तो चल सकता है, मगर जिनका एग्जाम दूर में होगा वहां भी लफड़ा हो सकता है। मगर यहाँ पे 13 है, तो हम होप कर रहे हैं कि एनटीपीसी ग्रेजुएट लेवल का रीटाइपिंग का भी डेट वो चेंज करके जल्दी नोटिस देगा।